एक मोर था, लेकिन वो आम मोर नहीं था, वो था डॉक्टर मोर। एक दिन एक गाय उसके पास आई, थोड़ी घबराई हुई। डॉक्टर मोर ने स्टेथोस्कोप लगाया, गाय की अच्छे से जांच की और मुस्कुराते हुए बोला, बधाई हो, आप प्रेग्नेंट हैं। गाय शर्मा गई। मोर ने पंख फैलाए और पूरे जंगल में खुशी की लहर दौड़ गई। सब जानवर नाच उठे। जब डॉक्टर मोर खुशखबरी दे तो जंगल में त्योहार सा माहौल बन ही जाता है।